नमस्कार दोस्तों, आज हम राजधानी रायपुर से लगभग 158 किलोमीटर दूर गरियाबंद जिले के मैनपुर में स्थित देवधारा वाटरफॉल जा रहे हैं। आज आप सभी को बहुत मज़ा आने वाला है क्योंकि आज का दिन एडवेंचर से भरा रहेगा। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे संग और देखते रहिएगा पूरा वीडियो। दोस्तों अब हम त्रिवेणी संगम राजिम में महानदी पुल आ चुके हैं। अब हम पहुंच चुके हैं सोंढूर नदी और पैरी नदी के संगम में। यहाँ जगह ग्राम बारूका के अंतर्गत आता है। यहाँ की प्राकृतिक सुंदरता, पहाड़ और नदी की खूबसूरती को देखकर हर कोई यहाँ रुककर इसका आनंद लेना चाहता है। अब हम भी यहाँ से निकलकर गरियाबंद की ओर बढ़ते हैं।
जैसे ही आप गरियाबंद से निकलेंगे, उदंती अभयारण्य के घने जंगल दिखना शुरू हो जाएगा। खाली खाली रास्ता और हरे भरे जंगलों के बीच सफर से मजा दोगुना हो जाता है। साथियों, अब हम मैनपुर पहुंच चुके हैं और हमें यहाँ से बाय मुड़ना है। यहाँ से हमें 23 किलोमीटर की यात्रा भी और करनी है। यहाँ आकर पक्की रोड खत्म हो जाती है और फिर से हमें बाई मुड़ना है।
तो लीजिए दोस्तों, अब पहुंच चुके हैं देवधारा वाटरफॉल। झरने की आवाज़ और यहाँ की सुंदरता की कोई जवाब नहीं, आप भी आनंद लीजिए।